अरे भाई भाई भाई, आज मेले में एक बच्चे का खिलौना चोरी हो जाता है। देखते हैं इसमें से किस हरामखोर ने खिलौना चुराया है। आज तो उसका पापड़ बन के रहेगा। मुझे तो लगता है इसी ने खिलौना चुराया है, लेकिन वो देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसका तो सच में पापड़ बन गया।